रोहन हर वक्त फोन में बिजी रहता था। गेम्स, सोशल मीडिया, मैसेजेस। एक दिन उसकी बैटरी डेड हो गई और चार्जर घर पर भूल गया। मजबूरी में पार्क में बेंच पर बैठ गया। वहां उसने बर्ड्स का सिंगिंग सुना, हवा का ठंडा झोंका महसूस किया, बच्चों की हंसी देखी। उसने रियलाइज किया, ये सब फोन से ज्यादा ब्यूटीफुल है। तब से रोहन ने हर दिन 1 घंटा नो फोन टाइम रखा, सिर्फ नेचर के साथ। मॉरल, लाइफ के बेस्ट मोमेंट्स स्क्रीन पर नहीं, आसमान और पेड़ों के बीच मिलते हैं।